दोस्तों वीडियो को लाइक करें और बढ़ते कंपटीशन चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू। हेलो दोस्तों, वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आपसे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और कमेंट किया करें। तो आइए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं और क्वेश्चन आपको कमेंट में एकदम आंसर देना क्वेश्चन का, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन है, भारतीय रेल में कितने डिवीज़न मंडल हैं? तो जल्दी से आंसर आपको लिखना है कमेंट में, ठीक है। कितने डिवीज़न मंडल हैं? तो कितने हैं? 69 डिवीज़न मंडल हैं, ठीक है। आपको जल्दी जल्दी एकदम कमेंट में आंसर देना है, रुकना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है, भारतीय रेलवे को कितने जोनों में बांटा गया है? कितने जोनों में बांटा गया है? जल्दी से आपको कमेंट में आंसर देना है, रुकना नहीं है। सही हो गलत हो कैसा भी आंसर हो, आपको रुकना नहीं है, बिल्कुल एकदम आंसर दो, ठीक है। कमेंट में आंसर जल्दी से इसका आंसर दो कमेंट में। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कमेंट में जल्दी जल्दी। भारतीय रेलवे को कितने जोनों में बांटा गया है? 18 जोनों में बांटा गया है, ठीक है। भारतीय रेलवे को 18 जोनों में बांटा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, रेलवे भर्ती हेतु रेलवे भर्ती बोर्ड है कितने हैं? ये पूछा गया है कि रेलवे में भर्ती हेतु रेलवे भर्ती बोर्ड कितने हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। तो जल्दी से आंसर दो, जल्दी कमेंट में आंसर दो, सही हो गलत हो कमेंट में आंसर दिया करो। तो रेलवे में भर्ती हेतु रेलवे भर्ती बोर्ड है कितने हैं? तो आइए इसका आंसर देखते हैं, 21, ठीक है, 21 हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे के प्रतीक लोगो जो लोगो होता है में कितने तारे हैं? जो भारतीय रेलवे के प्रतीक है तो उसमें कितने तारे होते हैं, ये आपको बताना है। जल्दी कमेंट में आंसर दें। आंसर सही हो गलत हो आंसर देना चाहिए। भारतीय रेलवे के प्रतीक में लोगों में कितने तारे हैं? कितने तारे हैं? आंसर में देखें 17 तारे हैं, ठीक है। जो भारतीय रेलवे का लोगो है उसमें 17 तारे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, रेल दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? रेल दिवस किस तारीख को मनाया जाता है, ये सभी को मालूम होना चाहिए। अगर आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो तो इन क्वेश्चनों को खास तौर से आपको पता होना चाहिए। तो रेल दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? जल्दी से कमेंट में आंसर दो। क्वेश्चन आपको 30 सेकंड दिखेगा स्क्रीन पर, 30 सेकंड, ठीक है। जल्दी से आंसर दो। आइए इसका आंसर देखते हैं। रेल दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 16 अप्रैल को, ठीक है। 16 अप्रैल को रेल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे सुरक्षा बल जो आरपीएफ है, रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ कितनी सन को गठित हुआ? तो कितनी सन को गठित हुआ है ये आपको बताना, सन बतानी है यहाँ पर, कितनी सन को गठित हुआ था, ठीक है। तो जल्दी से आंसर दें कमेंट में। आंसर सही हो गलत हो आप रुकना नहीं है, आपको क्वेश्चन का जल्दी जल्दी आंसर दो। रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ कितनी सन को गठित हुआ? आइए इसका आंसर देखते हैं, 1882 को, ठीक है। आरपीएफ 1882 को गठित हुआ था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ पर स्थित है? जो रेलवे स्टाफ कॉलेज है वो कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है। आपको क्वेश्चन 30 सेकंड स्क्रीन पर दिखेगा, आपको जल्दी से सोच समझ के आंसर देना है। जल्दी से इसका आंसर कमेंट में दें। रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ पर स्थित है? जो रेलवे स्टाफ कॉलेज है वो कहाँ पर स्थित है? आंसर देखते हैं इसका, बड़ौदा में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर? बड़ौदा में स्थित है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? जो भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है वो कौन सा है, ये आपको सभी को पता होना चाहिए। खास तौर से यूपी वालों को तो पता ही होना चाहिए क्योंकि यूपी में ही है ये,
ठीक है, तो इसका आंसर जल्दी बताओ। भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो कौन सा है, आइए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश का गोरखपुर। गोरखपुर है, जो कि 1366.33 मीटर है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देश की पहली महिला रेल मंत्री कौन थी? देश की पहली महिला रेल मंत्री कौन थी? जल्दी से आपको आंसर देना है, जल्दी जल्दी आंसर दें, कमेंट में एकदम आंसर दिया करो। सही हो गलत हो आंसर आप देते रहो। क्वेश्चन रिपीट, देश की पहली महिला रेल मंत्री कौन थी? तो आइए इसका आंसर देखते हैं। आंसर है ममता बनर्जी। ठीक है, ममता बनर्जी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे का राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन रिपीट, भारतीय रेलवे का राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? जल्दी आंसर दो, कमेंट में आंसर दो। आपको वीडियो कैसी लग रही है आंसर में ये भी बताना है, ताकि हम ऐसी वीडियो अगली बार भी ला सकें। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। भारतीय रेलवे का राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में। ठीक है, भारतीय रेलवे का संग्रहालय नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? जो स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री थे वो कौन थे, ये पूछा गया है। जल्दी से आंसर में लिखो, कमेंट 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 में आंसर देते रहो। सही हो गलत हो कमेंट रुकाना नहीं है, कमेंट में आंसर देते रहो। स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? तो आइए इसका आंसर देखते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री कौन थे? जॉन मथाई। जॉन मथाई जो थे वो स्वतंत्र भारत के प्रथम रेल मंत्री थे। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रेल कर्मचारी बीमा योजना, रेल कर्मचारी बीमा योजना किस सन को लागू हुआ? जल्दी आंसर दें, कमेंट में अपना आंसर देते रहें, सही हो या गलत हो। रेल कर्मचारी बीमा योजना किस सन को लागू हुआ? तो आइए इसका आंसर देखते हैं। 1977। 1977। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी का क्या नाम है? देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी का क्या नाम है? जल्दी से आंसर दें। क्वेश्चन रिपीट, देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी का क्या नाम है? तो इसका आंसर दें जल्दी। आइए आंसर देखते हैं। विवेक एक्सप्रेस डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी, जो कि 4286 किलोमीटर जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। रेल यात्री बीमा योजना किस सन में प्रारंभ हुई? रेल यात्री बीमा योजना किस सन में प्रारंभ हुई? जल्दी कमेंट में आंसर दें। रेल यात्री बीमा योजना किस सन में प्रारंभ हुई? आइए आंसर देखते हैं। 1994 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में पहली मेट्रो रेल कहाँ और किस सन में चली? विश्व में पहली मेट्रो रेल कहाँ और किस सन में चली? आपको जल्दी बताना है। जो विश्व की पहली मेट्रो रेल थी वो कहाँ और किस सन में चली थी? आइए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है लंदन में, जो कि 10 जनवरी 1863 को चली थी।
ठीक है, लंदन में 10 जनवरी 1863 को। तो आज की वीडियो को हम यहीं लास्ट करते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करें, कमेंट प्लीज़। आपको वीडियो कैसी लगी ये भी ज़रूर बताएं।